तुम जब अपनी फिंगर्स क्रैक करते हो, क्रैक, क्या तुम्हें लगता है हड्डी टूट रही होती है? और मम्मी भी बोलती है बंद कर, अर्थराइटिस हो जाएगा। बट वेट, सच कुछ और ही है। एक्चुअली तुम्हारी फिंगर्स बबल रैप जैसी होती हैं। हाँ सीरियसली, जॉइंट्स के अंदर एक स्पेशल लिक्विड होता है जिसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। फैंसी नाम है, बेसिकली पानी समझ लो। जब तुम फिंगर्स को स्ट्रेच करते हो तो उसमें छोटे छोटे गैस बबल्स बनते हैं और जब ये बबल्स पॉप होते हैं तब आती है वो सैटिस्फाइंग क्रैक साउंड। और आर्थराइटिस, साइंस बोलता है रिलैक्स ब्रो, नॉर्मल क्रैकिंग से कुछ सीरियस नहीं होता। पर हाँ, अगर तुम हर 2 मिनट में क्रैक करोगे तो फिंगर्स बोलेंगी भाई बस कर, मैं खिलौना नहीं हूँ। तुम भी फिंगर्स क्रैक करते हो? कमेंट करो क्रैक गैंग या नो क्रैक गैंग।